बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो करते हैं शुरू। आज हम करेंगे आईटेल का मॉडल है, ठीक है, A26 A25 है, S25 है, आईटेल LP002P। इसका हम करेंगे जैक चेंज। पहले इसके खोल लें, नट खोल लिए सभी मैंने। अब इसे ओपन करते हैं। इसका जैक ख़राब, इसका जैक चेंज करेंगे। वीडियो को एंड तक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि ऐसी मज़ीद वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँ, अपलोड करता रहूँ। पहले अब इसे ओपन कर लेते हैं ओपनर की मदद से। ऑलरेडी इसकी बॉडी वैसे ही टूटी हुई है यहाँ से। इसमें अच्छी तरह से ओपन कर लेंगे। जितने भी एयरटेल मोबाइल हैं इजीली उनका जैक चेंज करना आसान है। हमें बैक ओपन कर ली। अब यहाँ से इसकी उतार लेते हैं पिन। ये टच की पिन होती है, ये एलसीडी वाली, ये उतार लेते हैं। ये सिग्नल वाला उतार के सिम साइड पे रख देंगे। इसका जैक ऑलरेडी ही उतरा हुआ है, टूटा हुआ है, कस्टमर ने दिया है चेंज करने के लिए। काफ़ी बुरी कंडीशन है। प्लस और माइनस का पॉइंट है, बाकी सभी पॉइंट्स ब्रेक हुए हैं। अच्छी तरह से पहले पॉइंट्स को हम साफ कर लेंगे ताकि इजीली लगा सकें जैक को। वीडियो को थोड़ा सा जूम कर लें ताकि आपको इजीली देखने में आसानी हो। इसे अच्छी तरह से हम साफ करेंगे। लोड करना है? नहीं है, नहीं है, खत्म। घंटे तक आएगा, घंटे तक। पॉइंट अच्छी तरह साफ कर लेंगे। इस पे जैक लगाएंगे। पॉइंट टू पॉइंट सीधा कर लेंगे। प्लस वाला प्लस पे, माइनस वाला माइनस पे।
देखिए पॉइंट टू पॉइंट हिस्सा करने, प्लस वाला प्लस पे लगे, माइनस वाला माइनस पे लगे इजीली। ठीक है, ये हिल गया फिर से। अच्छी तरह से इसे सोल्व करेंगे ताकि बाद में इशू ना बने बार बार। अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। यहाँ पे पॉइंट सीधा हो गया, इस साइड से भी सोल्व कर लेंगे। दोनों साइडों से अच्छी तरह सोल्व कर लेंगे ताकि अच्छी तरह जैक अपनी पकड़ में आ जाए। थोड़ा सा दबा लेंगे। मजबूती के साथ लग गया, ये देखिए। प्लस और माइनस के पॉइंट को अच्छी तरह से सोल्व कर लेंगे। दोनों पॉइंट अच्छी तरह से लगे और मजबूती के साथ जैक जैक जो उसके साथ चिपक चुका है। ये सी पीकर के पॉइंट होते हैं। हमारा जैक लग चुका है, अब लगा के चेक करते हैं हमारा जैक सही तरह से लग चुका है कि नहीं। सिग्नल का एंटीना लगाएंगे, फिर ये एलसीडी वाली पिन लगाएंगे इसकी। अच्छी तरह से बिठा लेंगे। अब ये लगाएंगे इन्हें, इसकी अच्छी तरह से लगाएंगे। सिग्नल वाला एंटीना को अच्छी तरह से बिठा लेंगे। इसके ऊपर इसका कवर लगाएंगे।
बैटरी लगा के चेक करेंगे हमारा जैक चल चुका है कि नहीं, ओके हो चुका है कि नहीं। हमारा जैक ओके हो गया। इसे अच्छी तरह से बंद कर लेंगे नट लगा के। उम्मीद कर लूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। शुक्रिया, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।